कैलिफोर्निया की हवाओं में घुटन है। चारों तरफ आग और धुएं का साम्राज्य है। सड़कों से इंसान गायब हैं और उसी बीच में हिरन का एक बच्चा बदहवास भटक रहा है। उसको अपने घर और परिवार की तलाश है, जो शायद आग में अब स्वाहा हो चुके हैं। उस बच्चे की नियति भी हमें नहीं मालूम, और हमें ये भी नहीं मालूम कि आग और कितनी चीज़ों की अब आहुति लेगी। हमें ये भी नहीं पता चल पाएगा कि असल में दोष किसका है, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि इस आग ने हर किसी को असहाय और बेबस कर दिया है। आज के राजदूत में हम कैलिफोर्निया के वाइल्ड फायर पर बात करेंगे, समझेंगे कि आग इतनी भयानक कैसे हो गई, अभी तक कितना नुकसान हो गया और आगे क्या क्या हो सकता है। नमस्कार स्वीकार कीजिए निखिल का। आप खबर गांव का खास कार्यक्रम राजदूत देख रहे हैं। कैलिफोर्निया अमेरिका के वेस्ट कोस्ट पर बसा राज्य है। इसका पश्चिमी किनारा प्रशांत महासागर से लगता है और पूर्वी सीमा नेवाडा और एरिजोना स्टेट से मिलती है। उत्तर में इसके ओरेगॉन है और जबकि दक्षिण में लैंड बॉर्डर लगती है मेक्सिको से इसकी। सैक्रामेंटो कैलिफोर्निया की राजधानी है। सैन फ्रांसिस्को, लॉस एंजलिस और सैन डिएगो इसके दूसरे बड़े शहर हैं। मशहूर हॉलीवुड शहर, हॉलीवुड के लिए जो शहर मशहूर है वो कैलिफोर्निया का लॉस एंजलिस ही है। हॉलीवुड के दिग्गज सेलिब्रिटीज़ के घर और बड़े बड़े फिल्म स्टूडियोज़ इसी हॉलीवुड में हैं। यूएस की राजनीति में भी कैलिफोर्निया की काफ़ी अहमियत है। राज्य की आबादी लगभग 4 करोड़ है और अमेरिका की 10% से ज़्यादा जनता यहाँ रहती है। ईस्ट कोस्ट के बाद सबसे बड़ी आबादी अगर कहीं है तो उनमें कैलिफोर्निया का नाम आगे आता है। इसी नाते सबसे ज़्यादा 54 इलेक्टोरल वोट्स भी कैलिफोर्निया में ही हैं। इलेक्टोरल वोट्स का इस्तेमाल अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में होता है। 2024 के राष्ट्रपति चुनाव में कमला हैरिस ने यहाँ से जीत दर्ज की थी। उन्हें कैलिफोर्निया के सभी 54 मत मिल गए थे। इसके बावजूद वो राष्ट्रपति चुनाव हार गईं। इलेक्टोरल वोट्स का गणित हम खबर गांव पर पहले भी समझा चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बहरहाल कैलिफोर्निया इन दिनों वाइल्ड फायर यानी जंगल की आग से जूझ रहा है। कैलिफोर्निया में वाइल्ड फायर कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस दफ़ा आग ने जैसा विकराल रूप धारण किया उसका दूसरा उदाहरण नहीं मिलता। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक आग 5 अलग अलग जगहों पर लगी है। सबसे बुरा हाल पैलिसेड्स का है, जहां आग 20,000 एकड़ से भी ज़्यादा इलाके में फैली है। फायर फाइटर्स महज 6% इलाके में आग बुझा पाए। इसके अलावा ईटन में 14,000, केनेथ में 1,000, हर्स्ट में 7,000, जबकि लिडिया में 400 एकड़ का इलाका खाक हो चुका है। कितना नुकसान हुआ इसमें? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक 10 लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है। कई इलाकों में बचावकर्मी पहुंच ही नहीं पा रहे हैं। आशंका है कि हताहतों की संख्या और ज़्यादा हो सकती है। लगभग 2 लाख लोगों को तुरंत घर छोड़ने के लिए कहा गया है, जबकि 2 लाख को तैयार रहने को कहा गया है कि आपको भी इवैक्यूएट करना पड़ सकता है। अब तक 10,000 से ज़्यादा घर तबाह हो गए। इनमें से कई मशहूर सेलिब्रिटीज़ के घर भी हैं। इनमें पेरिस हिल्टन, बिली क्रिस्टल, एडम ब्रॉडी, रिकी लेक, बेन एफ्लेक, एंथनी हॉपकिंस और जॉन गुडमैन जैसे नाम हैं। कई लोगों ने सोशल मीडिया पर अपना दर्द भी साझा किया है। पेरिस हिल्टन ने इंस्टाग्राम पर लिखा कि अपने परिवार के साथ टेलीविज़न पर अपने घर को खाक होते देखना असहनीय है। ऐसा कभी किसी के साथ न हो। मौसम का पूर्वानुमान लगाने वाली कंपनी एक्यूवेदर ने 13 लाख करोड़ रुपए के नुकसान की आशंका जताई है। 24 घंटे पहले उनका अंदाज 5 लाख करोड़ का था। अब ये जो नुकसान हुआ है इसका एक बड़ा भार इंश्योरेंस कंपनीज को भी उठाना पड़ सकता है। इस वाइल्ड फायर ने लॉस एंजलिस के कुछ सबसे महंगे इलाकों को प्रभावित किया है, जहां प्रॉपर्टीज़ की औसत कीमत अरबों में है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इंश्योरेंस कंपनियों को तकरीबन 70,000 करोड़ रुपए चुकाने पड़ सकते हैं। अमेरिका में इंश्योरेंस कंपनियां पहले से परेशान चल रही हैं। क्लाइमेट चेंज की वजह से बाढ़, आगजनी, तूफान जैसी आपदाएं बढ़ गई हैं। इसलिए इंश्योरेंस कंपनियों ने या तो कवरेज प्लान महंगा कर दिया है या प्लान्स को वो कैंसिल कर रही हैं। जानकारों का कहना है कि हालिया वाइल्ड फायर के बाद इंश्योरेंस प्रीमियम्स और महंगे हो जाएंगे और ये भी हो सकता है कि प्रॉपर्टीज़ का इंश्योरेंस प्लान मिलना कम हो जाए। कई जगहों पर चोरी और लूटपाट की घटनाओं में भी बढ़ोतरी देखी गई है। हालात को काबू करने के लिए कैलिफोर्निया सरकार ने मिलिट्री उतारने का फैसला किया है। नेशनल गार्ड कहते हैं वहाँ। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इस आगजनी से होने वाला नुकसान आने वाले कई सालों तक दिख सकता है। वाइल्ड फायर के संपर्क में आने वाले लोगों में प्रेगनेंसी लॉस, लंग कैंसर, इन्फेक्शन और डिमेंशिया जैसी स्वास्थ्य समस्याएं देखी जा सकती हैं।
अब ये जान लेते हैं कि ये आग इतनी भयानक हो कैसे गई। शुरू तो कहीं एक जगह से हुई होगी, इतनी फैली कैसे। इसकी एक बड़ी वजह क्लाइमेट चेंज तो हम बता ही रहे हैं। जिस रोज़ हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, यूरोपियन कोपरनिकस क्लाइमेट सर्विस ने एक डेटा रिलीज़ किया है। इसके मुताबिक 2024 अब तक के इतिहास में जो डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री है हमारी, उसमें सबसे गर्म साल था और ये पूरी दुनिया को प्रभावित कर रहा है और आने वाले समय में और करेगा। अमेरिका के दक्षिण पश्चिम का इलाका पिछले 1200 वर्षों के सबसे सूखे दौर से गुजर रहा है। जैसे जैसे तापमान बढ़ता है वैसे वैसे पेड़ पौधों में नमी कम हो जाती है। ज़्यादा गर्मी होने से उनमें आग लगने की आशंका बढ़ जाती है। एक बार आग लग गई और उसी दौरान तेज़ हवाएं चल गईं, फिर स्थिति बेकाबू हो जाती है और इस बार ऐसा ही हुआ है। आगजनी के बाद 100 से 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही थी और इसके चलते आग फैलती चली गई। फिर फायर फाइटर्स के लिए भी काम करना मुश्किल हुआ। 9 जनवरी को हवा की रफ्तार थोड़ी कम हुई, जिसके बाद आग बुझाने का प्रोसेस कुछ तेज़ भी हुआ है। आमतौर पर कैलिफोर्निया में मई से अक्टूबर का महीना आगजनी का मौसम माना जाता है, लेकिन वेदर पैटर्न में बदलाव की वजह से ये स्ट्रेच हो रहा है, ज़्यादा समय तक आग लग रही है। कब तक बुझ सकती है ये? इसका अनुमान अभी लगाना मुश्किल है हमारे लिए, एक्सपर्ट्स के लिए भी। ये काफ़ी हद तक मौसम और संसाधनों पर निर्भर है। अगले एक हफ्ते तक लॉस एंजलिस में बारिश की कोई उम्मीद नहीं है, इसलिए पूरी जिम्मेदारी अभी तो फायर फाइटर्स पर ही है। लेकिन कई जगहों पर पानी और आग बुझाने वाले पाउडर की ही किल्लत हो गई है और डिमांड के अनुपात में सप्लाई हो नहीं पा रही है। इसके अलावा फायर फाइटर्स भी पर्याप्त संख्या में नहीं है। टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक लॉस एंजलिस इस आपदा से निपटने के लिए तैयार ही नहीं था। उनके पास 1 या मैक्सिमम 2 वाइल्ड फायर से निपटने लायक संसाधन थे, जबकि 5 जगहों पर आग एक साथ लग गई और विकराल हो गई और इसलिए वो मुश्किल होता जा रहा है उनके लिए इन सारी आगों को टेंडर करना, केटर करना। फायर फाइटर्स की कमी को कम करने के लिए सजायाफ्ता मुजरिमों को उतारा गया है। ABC न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक लॉस एंजलिस में 800 से ज़्यादा कैदियों को अब आग बुझाने में लगाया गया है। ऐसा भी नहीं है कि आगजनी से सिर्फ लोगों की ज़िंदगियां ही प्रभावित हो रही हैं, अब इसने अमेरिका की पॉलिटिक्स में आग लगाना शुरू किया है। कैलिफोर्निया में डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार है। गेविन न्यूसम वहाँ के गवर्नर हैं और वो डोनाल्ड ट्रंप की नीतियों के धुर विरोधी रहे हैं, ऑपोजिशन से आते हैं। ट्रंप 10 दिन बाद अमेरिका के राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ले लेंगे। उन्हें अपने दूसरे कार्यकाल में न्यूसॉम से चुनौती झेलनी पड़ सकती है। उन्होंने कैलिफोर्निया में लगी आग के बहाने न्यूसॉम पर निशाना साधा। उन्होंने ट्रुथ सोशल पर लिख दिया कि ये बाइडन और न्यूसॉम की जोड़ी के कुप्रबंधन और अयोग्यता की वजह से हो रहा है और ट्रंप ने उनसे इस्तीफे की मांग भी की है। इस पर गेविन न्यूसॉम का जवाब था कि लोग जान बचाकर भाग रहे हैं, लोगों ने जान गंवाई भी है, बच्चों का स्कूल छूट जा रहा है, परिवार तबाह हो रहे हैं, चर्चेस जल रहे हैं और ये आदमी पॉलिटिक्स कर रहा है। मेरे पास कहने को बहुत कुछ है लेकिन मैं कहूँगा नहीं अभी। ये थी कैलिफोर्निया में हुई आग पर हमारी कवरेज। अब कुछ बोनस खबरों की बारी है। पहली खबर अमेरिका से ही है। असल में 2 अपडेट्स हैं, एक एक करके आपको बता रहे हैं। अमेरिका की सरकार एक आरोपी को अपना दोष स्वीकारने से रोकने में जुट गई है। यह आरोपी खालिद शेख मोहम्मद है। उससे 9/11 के आतंकवादी हमले का मास्टरमाइंड माना जाता है। उसने माना था कि वही प्लान लेकर ओसामा बिन लादेन के पास गया। खालिद शेख मोहम्मद को मार्च 2003 में पाकिस्तान के रावलपिंडी से गिरफ्तार किया गया था और तब से वो ग्वांतानामो बे की जेल में बंद है। उस पर लगभग 3000 लोगों की हत्या का इल्ज़ाम है, लेकिन केस का ट्रायल शुरू ही नहीं हो पा रहा था। फिर जुलाई 2024 में यूएस मिलिट्री ने खालिद शेख मोहम्मद और 2 अन्य आरोपियों के साथ डील की और डील के तहत खालिद सभी आरोप स्वीकारने के लिए तैयार हुआ। बदले में उसे मौत की सज़ा से छूट मिलने वाली थी। इसके बाद ट्रायल के लिए 10 जनवरी 2025 की तारीख तय हुई, लेकिन सरकार ने कोशिश करके इसे रुकवा दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन की जानकारी के बिना ये डील हो गई थी और उस वक्त वो कहीं सफ़र कर रहे थे। अब ये कह रहे हैं, सच क्या है बाद में सामने आएगा। वापस लौटने के बाद उन्होंने डील रद्द करने का ऐलान कर दिया। अगर मिलिट्री कोर्ट ने उनके फैसले को खारिज कर दिया और कहा कि डील वैध है, ट्रायल अपने समय पर ही शुरू हो जाएगा। फिर सरकार ने अपीली अदालत में याचिका लगाई। कोर्ट ने 9 जनवरी की रात ट्रायल को पोस्टपोन करने का हुक्म दे दिया। सरकार का तर्क है कि खालिद शेख मोहम्मद अमेरिका की धरती पर सबसे विभत्स हमले में शामिल था और इस डील से उचित ट्रायल और सज़ा का मौका छिनता है। दूसरे अपडेट पर आते हैं। यूएस से ही है, जैसे हमने पहले आपको बताया था, डोनाल्ड ट्रंप से जुड़ा हुआ है। ट्रंप ने कहा कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ मीटिंग संभव है और इसके लिए कोशिशें भी चल रही हैं। इस पर रूसी सत्ता प्रतिष्ठान के केंद्र क्रेमलिन की भी प्रतिक्रिया आई है। उधर व्हाइट हाउस है, इधर क्रेमलिन है।
क्रेमलिन के प्रवक्ता दमित्री पेस्कोव ने कहा कि पुतिन बहुत खुशी से ट्रंप से मिलना चाहेंगे, लेकिन अभी तक कोई औपचारिक प्रस्ताव नहीं आया है। बहुत संभावना है कि दोनों नेताओं की मुलाकात ट्रंप के शपथ ग्रहण के बाद हो जाए। फरवरी 2022 में रूस ने यूक्रेन पर हमला किया था और तब से दोनों देशों के शीर्ष नेताओं की कोई मुलाकात नहीं हुई है। चूंकि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन यूक्रेन का सबसे बड़ा मददगार है, ऐसे में मीटिंग संभव भी नहीं लग रही थी। इसके बरक्स ट्रंप ने जल्द से जल्द यूक्रेन वॉर खत्म करने का दावा किया है। खत्म कैसे होगी? अपना सपोर्ट हटा लेंगे। उन्होंने रूस के स्टैंड से सहानुभूति भी जताई है। अगर पुतिन के साथ उनकी मीटिंग होती है तो यूक्रेन वॉर का डायनामिक्स एक झटके में बदल सकता है। दूसरी खबर साउथ कोरिया से। प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी सर्विस के मुखिया पाक जोंग जुन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनका इस्तीफा उस धमकी के बाद आया है जिसमें उन्होंने अधिकारियों को कहा था कि युन सुक योल को अरेस्ट करने की कोशिश हुई तो खून खराबा हो सकता है। करप्शन इन्वेस्टिगेशन ऑफिस CIO ने 3 जनवरी को निलंबित राष्ट्रपति युन सुक योल को अरेस्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन सिक्योरिटी सर्विस ने पुलिस और CIO के अधिकारियों को काम करने से रोक दिया, जिसके बाद उन्हें खाली हाथ वापस लौटना पड़ा। इस घटना के बाद पाक जोंग जुन पर सरकारी काम में बाधा डालने का इल्ज़ाम लगा। उनके खिलाफ जांच भी चल रही है। साउथ कोरिया पर भी राजदूत की कई किस्तें रिकॉर्ड हुई हैं। उनमें से भी कुछ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा, उनमें विस्तार से आपको मामला समझ आएगा। अब तीसरी खबर की तरफ चलते हैं। कनाडा से है। कनाडा की लिबरल पार्टी ने नए लीडर के चुनाव के लिए 9 मार्च का दिन तय कर दिया है। उसी दिन वोटिंग होगी और उसी दिन नए लीडर की घोषणा भी हो जाएगी। ये चुनाव जस्टिन ट्रूडो के इस्तीफे की वजह से हो रहा है। ट्रूडो ने 6 जनवरी को इस्तीफे का ऐलान किया था। जब तक नया लीडर नहीं चुन लिया जाता तब तक वो पद पर बने रहेंगे। कनाडा की पॉलिटिक्स और जस्टिन ट्रूडो पर हमने राजदूत में बात की है। आज बहुत सारे आपको लिंक्स पढ़ने हैं डिस्क्रिप्शन में जाके। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। राजदूत की अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी, ऐसी कामना करता हूँ। इसे अभिषेक ने लिखा था, निवेदिता ने शूट किया था और अभिषेक ने उनकी की थी मदद। आप देखते रहिए खबरगांव।